यदि आपके आईफोन में आवाज़ कम आ रही है, आप आईफोन यूज़ कर रहे हैं और आपके आईफोन का कोई भी मॉडल होगा जिसमें यहाँ पर आवाज़ की प्रॉब्लम आ रही है, साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, साउंड बहुत ही कम आ रहा होगा, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे इस वीडियो में मैं आपको इसका सल्यूशन देने वाला हूँ। तो वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को ज़रूर दबा लीजिए। अब देखिए आईफोन में जो आवाज़ कम आ रही है इसके 2-3 कारण हो सकते हैं। यहाँ पर जो सेटिंग मैं आपको बता रहा हूँ उन्हें आपको करना है, उसके बाद आपके आईफोन की जो साउंड प्रॉब्लम वो ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको अपने आईफोन की सेटिंग में आ जाना है। आईफोन की सेटिंग में आ जाने के बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको सेटिंग के अंदर साउंड एंड हैप्टिक्स नाम से एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए 2-3 ऑप्शन मिल रहे हैं। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रिंगटोन एंड अलर्ट नाम से। यहाँ पर ये ऑप्शन डिम पे रहता है यानी कि कम पे रहेगा। आपको क्या करना है, इसे पूरा यहाँ से बढ़ा देना है। बढ़ाने के बाद यहाँ पर आपकी ये जो सेटिंग है पहली सेटिंग हो चुकी है। अब यहाँ पर से दूसरी सेटिंग आपको करनी होगी। दूसरी सेटिंग के लिए यहाँ से आपको बैक जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर फेस आईडी एंड पासकोड नाम से, जैसे देख सकते हैं फेस आईडी एंड पासकोड का ऑप्शन मिल रहा है। इस पर क्लिक करेंगे और जो भी आपके आईफोन का पासवर्ड होगा यानी कि पासकोड होगा उसे यहाँ पर आपको दे देना है। उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह की सेटिंग्स खुल के आती हैं। यहाँ पर नीचे हम स्क्रॉल करके आ जाएंगे, नीचे स्क्रॉल करके आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा अटेंशन अवेयर फीचर्स नाम से। ये ऑप्शन बाय डिफ़ॉल्ट चालू रहता है, इसे यहाँ से बंद कर दीजिए। यहाँ पर क्या होता है, जब आप अपने आईफोन का यूज नहीं करते हैं तो ऑटोमेटिक आपका आईफोन रिंगटोन का जो वॉल्यूम रहता है, जैसा लिख के भी आ रहा है व्हेन आईफोन लॉक्ड और लोअरिंग द वॉल्यूम ऑफ सम अलर्ट, यानी कुछ अलर्ट ऐसे रहते हैं कि आपका आईफोन उन अलर्ट के वॉल्यूम ऑटोमेटिक कम कर देता है जब आप अपने आईफोन का यूज नहीं करते हैं। तो इस ऑप्शन को यहाँ से ऑफ कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको चेक करना है आपके आईफोन में साउंड प्रॉब्लम ठीक हुई या नहीं। यदि अभी भी ठीक नहीं होती है तो क्या होता है, कई बार यहाँ पर छोटे मोटे बग आ जाते हैं जिसके कारण भी हमारे आईफोन में साउंड की प्रॉब्लम होने लगती है। तो क्या करना है, जर्नल वाले ऑप्शन पे जाना है और सॉफ्टवेयर अपडेट में जाना है। यहाँ पर आपको चेक करना है कोई यदि सॉफ्टवेयर अपडेट आया होगा आपके आईफोन में तो अपडेट कर लीजिएगा। उसके बाद आपके आईफोन की ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। यदि अभी भी ठीक नहीं होती है तो एक बार अपने आईफोन को रीसेट करके भी देख लीजिएगा। यहाँ पर आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप अपने आईफोन को रीसेट कर सकते हैं। उसके बाद आपके आईफोन में साउंड की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। यदि कोई भी दिक्कत आती, कोई भी क्वेश्चन है, नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।